हेलो गाइस, देखिए आज फ्लिपकार्ट से मेरा एक पार्सल आया है और इसको आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे। देखिए इसमें क्या निकल रहा है। ये रहा आपका, ये आपका वाटर हीटर या जो देखिए मिल्टन का। अब इसमें हम लोग पानी गर्म करके पिएंगे। इसमें दिया है ये आपका केबल जिससे हम इलेक्ट्रिक करंट